हज़रत हलीमा ने इजाज़त ली घर से चली, आका को उठाया और हारिस अपने शोहर को कहती हैं हमारी किस्मत जाग उठी चलें पहले काबे से हो लें काबे का तवाफ़ कर लें हुजूर सलाम को उठाकर काबे में गई उनका तो एक पुराना निज़ाम और रिवायत चली आ रही थी काबे में हुबुल था लात था उज्जा था मुनाद था बुत रखे थे हज़रत हलीमा सादिया आपको लेकर अभी उन बुतों की तरफ गईं बुतों के पास गईं करीब ही पहुँची थी कि हुबुल और ला मनात बुत ताज़ीमन आका के सामने कदमों में गिर गए बुत गिर गए सर नगु हो गए हलीमा सादिया हैरान हो गई फिर आका को लेकर हजर असमत के करीब गईं काजी सनाउल्ला पानीपत्ति अलमरी तफीर में बयान करते हजर अस्वत के पास ले गई के हजर असमत का बोसा दिला दूं। हजरत हलीमा सादिया कहती हैं खुदा की कसम मैं हुजूर को हजर असवद के करीब लेकर गई थी मैंने आंखों से देखा हजर असवद काबे की दीवार से बाहर निकल आया और आगे बढ़कर उसने मुस्तफा का चेहरा चूम लिया मेरा ख्याल था कि हजर असवद को बोसा दिलाऊंगी मगर देखा कि हजर असवद तो मुद्दतों से खुद बोसे का था, बेताब था आज वो लब आए तो हजर असवद भी टूट पड़ा काबे की दीवार से निकलकर चूमने के लिए टूट पड़ा फिर हलीमा सादिया फरमाती मैंने उस कौनैन के शहजादे को उस पैकर नूर को उठाकर अपनी ऊटनी पर रखा अपनी सवारी पर रखा चलने लगे फरमाते सवारी जनी पर सजदा रेस हो गई जो ही आका पर आए उसने अल्लाह के हुजूर तीन बार सजद शुक्र अदा किया मौला तेरा शुक्र है कि तेरा महबूब आज मेरी पुस्त पर बैठा है हम सब हैरान थे कि यह क्या हो रहा है और जब आका बैठे और चले देखते ही देखते ऊंटनी की सेहत बदलती चली गई पोस्ट में गोश्त आने लग गया उसकी रंगत बदलने लगी डील डाल बदलने लगे उसकी रफ्तार बदलने लगी उसके कदम बदलने लगे और देखते ही देखते उसकी कैफियत यह हुई कि जो ऊँटनी चल न सकती थी अब रुकती न थी ये कैफियत देख कर हज हलीमा ने हुजूर की तरफ देखा और आंखों से आंसू छलक पड़े कभी ऊटनी को देखती, कभी अपने मुकद्दर को देखती कभी आका को देखती थोड़ी देर गुजरी थी कि वो बहुत देर पहले चली जाने वाली तकड़ी उठनिया बनुसाद की कबीले की औरतों की उन्हें पीछे छोड़कर हलीमा की ऊँटनी आगे गुजर गई वो मेवे रश को गई और हैरान होकर पूछती है हलीमा क्या हो गया क्या तूने सवारी बदल ली है अलीमा जवाब देती हैं सवारी नहीं बदली सवार बदला है सवार बदला है हजरत अलीमा कहती है मैंने देखा इतने जवाब पर उनका रश्क हसद में बदल गया उन्हें अपने मुकद्दर बदनसीबी पर अफसोस होने लग गया कि हम उसी घर के दुर्रे यतीम को छोड़ आई इधर ऊटनी दौड़ती थी हजरत हलीमा कभी अपने शोहर हारिस को देखती थी कभी हारिस हलीमा को देखते थे कभी दोनों अपने मुकद्दर को देखते थे कभी मुकद्दर जगाने वाले को देखते थे सबसे पहले नई वीडियोस को हासिल करने के लिए शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहरुल कादरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें